Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. मैं हूं अब्दुल्ला कुश्क और आप देख रहे हैं टेक्निकल स्टार यूट्यूब चैनल। आज की जो वीडियो है वो बहुत ही मज़ेदार होने वाली है। आज की वीडियो में हम फ़नी साउंड्स के बारे में, ऐप के बारे में आपको बताएंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको फ़नी साउंड में जाना है, इफेक्ट्स में। ये ओपन करेंगे तो आप वेलकम करेगा, ये लोडिंग हो रहा है। देखिए आप, बहुत अच्छे साउंड है, फ़नी साउंड। देखिए आप, वेट करने के लिए बोला है। ये डालते रहते हैं, उन्हें आप छोड़ें। ये देखें, फर्स्ट मैं आपको सुनवाता हूँ। सुना? सेकंड देखें आप, थर्ड, फोर्थ आप देखें। ओ सॉरी, ये मैंने माइक लगाया ना, इसलिए उसकी वजह से ये नहीं हो रहा। तो देखें आप, हो रहा होगा। देखें आप, ये देखें बकरी का, देख सकते हैं आप, बहुत मज़ेदार है। और भी बहुत सारे हैं, देखें आप। देखिए आप, तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। तो चलिए बाय बाय। तो चलिए अब हम इसकी नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलते हैं। तो तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।